अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और मज़े में हूँ। ये देखिए जी, रमज़ान का महीना है, अप्रैल का महीना है और ये देखिए जी, ये बेमौसमी स्नो शुरू हो गई है। जबकि इतनी गर्मी पड़ चुकी है पहले पिछले दिनों में, और आज इतनी सर्दी थी सुबह से और ये स्नो पड़ना शुरू हो गई है। हमें तो समझ नहीं आ रहा है मौसम कैसे चेंज हो गया है अचानक से। तो ये देखिए, ये आज स्नो पड़ना शुरू हो गई है। ओह माय गॉड, ये देखिए, आज 20 अप्रैल है, 6 बजे का टाइम है। अफ्तारी होने में तकरीबन 3 घंटे बाकी हैं, पौने 3 घंटे। तो ये देखिए, स्नो शुरू हो गई है। ये देखिए जी, अब ये मैं बाहर आई हूँ घर से बाहर और मैं आपको दिखा रही हूँ ये सारा। अभी 7 बजे का टाइम है। तो ये देखिए, ये स्नो का हाल देखिए आप। ये आप देख सकते हैं कि पहले तो 2-3 रोज़े काफ़ी गर्मी में गुजरे हैं हमारे, और ये अब अचानक से स्नो कुछ समझ नहीं आ रही है। बस अल्लाह की कुदरत ही है। और काफ़ी हद तक ठंड हो चुकी है यहाँ पे। तो होपफुली आपके भी रोज़े अच्छे गुजर रहे होंगे। मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपके रोज़े कैसे गुजर रहे हैं और वहाँ पे कैसा वेदर है। यहाँ पे तो देखिए जी, ये एकदम से गर्मी से एकदम से सर्दी हो चुकी है फिर दोबारा से, और ऐसा ही लग रहा है कि दिसंबर का महीना फिर से आ गया है। ये देखिए, अब पहले तो मेल्ट हो रही थी ना, तो अब ये देखिए, ये ग्रास पे भी नज़र आ रही है, गाड़ियों पे भी नज़र आ रही है। जितनी जान छुड़ाई थी कि शुक्र किया था कि गर्मी आ गई है, फिर दोबारा से वेदर फिर वैसा ही हो गया। ओह माय गॉड, तो बहुत ज़्यादा सर्दी हो रही है बाहर। तो मैं अब इजाज़त चाहती हूँ आपसे। मैं अब घर के अंदर जाना चाह रही हूँ क्योंकि काफ़ी सर्दी है। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।